बसमिल वरहल वर्क मुदम सामिन आप देख रहे हैं मोहम्मद बिन कासम की बायोग्राफी आज की हमारी एपिसोड नंबर आठ है और यह एपिसोड नंबर आखिरी है लास्ट एपिसोड है ये हमारी शाम के वक्त हर गली कूचे में गम और गुस्से से शोर मचा हुआ था हजाज बिन यूसुफ के खानदान और सलेमान बिन अब्दुल मलिक की दुश्मनी की खबर सबको मिल चुकी थी हर घर में सिंध के नए गवर्नर की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की वापसी की बातें हो रही थी शहर के हजारों लोग जिनमें औरतें और बच्चे भी शामिल थे वो सब शाही महल के बाहर जमा थे और मोहम्मद बिन कासिम की वापसी का फैसला वापस लेने का कह रहे थे मगरिब की नमाज के बाद मोहम्मद बिन कासिम की फौज के तमाम बड़े अहदेदारों को महल के बड़े कमरे में जमा किया गया और मोहम्मद बिन कासिम को भी शिरकत पर मजबूर किया गया इस मौके पर मोहम्मद बिन कासिम ने कहा मैं सुबह दमिश्क मशक्रवाना हो जाऊंगा। मैं अपने इस फैसले पर अमल करूंगा। एक मुजाहिद और सिपाही का सबसे पहला और बड़ा फर्ज अमीर की बात मानना है आप आज के वाक़े से परेशान मत हूँ बल्कि नए हाकिम का भरपूर साथ दें शायद अमीर उमिन सुलेमान ये देखना चाहते हूँ कि मेरे दिल में अमीर का हुक्म मानने का कितना जज्बा मौजूद है मैं अपने अमीर का हर फैसला कबूल करता हूं दमिश्क में वो मुझसे खफा थे उस वक्त उन पर कोई अहम जिम्मेदारी नहीं थी मगर अब उन पर आलम इस्लाम की भारी जिम्मेदारी आ गई है इसलिए उनके मिजाज में यकीनन तब्दीली आ चुकी होगी हो सकता है कि वो मुझे हिंदुस्तान की तरफ दोबारा भी भेज दें लेकिन अगर उनकी मुझसे गलत फहमी दूर ना हुई और उन्होंने मुझे वापस ना भेजा तो भी आप सब पर यजीद बिन अबू कप्शा की इताज फर्ज होगी सिंध के सरदारों ने मोहम्मद बिन कासिम से कहा हमें सलेमान की बदनीयती का इल्म है वो आपसे अच्छा सलूक नहीं करेंगे हम आपके इर्शाद पर आग में कूद सकती हैं मगर आपको हमारे सामने हथकड़ियों और बेड़गियों में जकड़ा जाए यह हमें कबूल नहीं है आपके उनके साथियों के दिल में नए खलीफा का एहतराम जरूर होगा मगर हम आपका एहतराम करते हैं हम ऐसे खलीफा का एहतराम नहीं करते जो सिंध को एक मोहसिन से महरूम कर दे हम जिंदगी और मौत का वादा आपके साथ कर चुके हैं आप सिंध में रहें अगर आपके अरब साथी आपका साथ छोड़ भी जाएं तो हमारी एक लाख तलवारें आपके हक में बुलंद होंगी भगवान के लिए हमें हमें अकेला छोड़ कर ना जाए एक और सरदार ने कहा आप कम अज कम इस वक्त तक यहाँ रहें जब तक खलीफा सुलेमान की नीयत का इल्म ना हो जाए आप खुद फैसला करें कि यहाँ की हजारों लावारिस बेवाएं आपको सहारा हजारों यतीम आपको अपना सरपरस और हजारों बूढ़े आपको अपनी औलाद समझती हैं अगर आपको यकीन ना आए तो आप जरा बाहर झांक कर देख लें वो लोग आपकी रवानगी के ख्याल से तड़प रहे हैं ये कहकर सिंधी मुआजिज़ की आवाज भर गई वो चेहरे को हाथों में सिसकियां लेकर भरने लगा मोहम्मद बिन कासिम ने कहा मैं अपने हर सिपाही को अपनी जान से ज्यादा अजीज समझता हूँ मेरा हर सिपाही जज्बे के लिहाज से मोहम्मद बिन कासिम मुझे दरबार खिलाफत के हुक्म को हर हाल में मानना है आप सब मेरे इशारे पर अपनी जान कुर्बान करने का वादा कर चुके हैं इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि से जाते हुए मुझे दुखी ना करें। मैं एक दिल से यहां से यहां जाना चाहता हूं। यहां पर इस्लाम कबूल करने वाले सब लोग अजीम हैं अब सिंध का मुस्तबिल किसी मोहम्मद बिन कासिम का मोहताज नहीं होगा अब ईशा की नमाज का वक्त हो गया है और मेरी हालत कुछ ऐसे मुसाफिर जैसी है जिसने एक तवील सफर करना हो और उसे आराम की जरूरत हो भीम सिंह जो कि मोहम्मद बिन कासिम से बहुत मुतासिर था उसने फौरन कलमा तौहीद पढ़ा और कहा मैं अगर इस्लाम की खूबियों को देखना चाहूं तो वह आप पे मौजूद है मेरे नजदीक सच्चा मुसलमान वही है जो आप जैसा मुसलमान हो मोहम्मद बिन कासिम ने आगे बढ़कर भीम सिंह को गले लगा लिया और कहा मेरे भाई मुसलमानों में तुम्हें मेरे जैसे हजारों इंसान मिलेंगे फिर कमरे में मौजूद सिंध के मजीद सरदारों ने भी कलमा तोहिद बुलंद आवाज से पढ़ा और सब मुसलमान हो गए सब ने मिलकर नमाज ईशा अदा की सुबह के वक्त शाही महल का दरवाजा कई हजार लोगों में घिरा हुआ था मोहम्मद बिन कासिम जब दरवाजे से बाहर आए तो यकदम लोग रास्ता बनाकर दोनों तरफ खड़े हो गए फौज के बड़ेदारों ने आगे बढ़कर हाथ मिलाया जब भीम सिंह की बारी आई तो वह बेअ्तियार मोहम्मद बिन कासिम से लिपट गया उसकी आंखों से आंसू का सैलाब जारी था उसने मोहम्मद बिन कासिम से कहा मेरे मोहसिन आपने मेरा इस्लामी नाम तजवीज नहीं किया मोहम्मद बिन कासिम ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और कहा अगर तुमको पसंद है तो अपना नाम सैफुद्दीन रख लेना भीम सिंह ने ऊंची आवाज में कहा लोगों सुन लो मेरा नाम आज से सैफुद्दीन है तुम गवा रहना कि यह नाम मुझे मोहम्मद बिन कासिम ने दिया है महल की सीढ़ियों पर एक सिपाही सफेद घोड़ा लिए खड़ा था मोहम्मद बिन कासिम सीढ़ियां उतरकर घोड़े पर सवार होने लगे तो यजीद बिन अबू फौरन आगे बढ़े और घोड़े की बाग यजीदिन कर पाओ को हाथ लगाकर चूम रहे थे आपने कई मरतबा उनको ऐसा करने से रोका मगर जब उनको पता चला कि यहाँ की रिवायत है कि किसी देवता नुमा इंसान को इज्जत देनी हो तो ऐसा किया जाता है

जिसमें वो लोग रह रहे थे वो बूढ़े बता रहे थे कि उन्होंने ये मंजर किसी बादशाह की आमद पर भी नहीं देखा था वो जिसको अपना दुश्मन समझते थे वही उनका सच्चा हमदर्द बना था सैफुद्दीन यानी भीम सिंह अपने साथियों के साथ एक ऊंचे टीले पर खड़ा मोहम्मद बिन कासिम को जाते हुए देख रहा था उसने अपने साथियों से कहा तुम सब लोग देख लो को सिंह का आफ्ताब आज दोपहर के वक्त गुरूब हो रहा है ये कहकर वो एक बार फिर फूट फूट कर रोने लगे मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज जोर पढ़ कर जब उमर बिन अब्दुल अजीज बहे तशरीफ लाए तो उन्होंने देखा कि एक घुड़सवार नहायत तेजी से उनके पास आकर रुका है घुड़सवार का चेहरा गर्द से अटा हुआ था भूख प्यास और थकावट से चेहरा भी मुरझाया हुआ है उमर बिन अब्दुल अजीज के करीब जाकर उस सवार ने कुछ कहना चाहा, मगर आवाज ना निकल सकी आखिर उसने हाथ से उन्हें रुकने का इशारा किया और घोड़े से उतरकर उनकी तरफ बढ़ा मगर चंद कदम चलकर वो लड़खड़ा कर जमीन पर गिर गया इतनी देर में घोड़े ने भी एक झजरी ली और नीचे गिर कर वो भी मर गया लोगों ने घुड़सवार को उठाया और मस्जिद के हुजरे में ले आए थोड़ी देर बाद जब घुड़सवार को होश आया तो उमर बिन अब्दुल अजीज उसके चेहरे पर पानी के छींटे मार रहे थे उसने पानी का प्याला देखा और प्याले की तरह मुंह करके जल्दी जल्दी पीने पानी पीने का कहा वो जल्दी जल्दी पानी पीने लगा उमर बिन अब्दुल अजीज ने उसके माथे पर हाथ फेरते हुए कहा बेटा थोड़ी देर सब्र करके पानी पियो तुम बेहोशी में पहले ही बहुत पानी पी चुके हो अब जरा कुछ भी खा लो कुछ भी पी लो मेरे ख्याल में तुम बहुत लंबा सफर तय करके आए हो क्योंकि तुम्हारा घोड़ा यहाँ पहुंचने से पहले ही दम तोड़ चुका था फिर मोहम्मद उमर बिन अब्दुल अजीज ने एक खादिम को खाना लाने का हुक्म दिया मगर नौजवान ने कहा मुझे पानी पिला दो मुझे सख्त प्यास महसूस हो रही है उसके साथ ही यूं लगा जैसे उसको कुछ याद आ गया हो उसने फौरन अपनी जेब में हाथ डाला और कहा मैं पहले ही बहुत वक्त जया कर चुका हूं आपको यह खत देना था मगर इसके आगे वो, के वो कुछ बोल सका वो बोल ना सका उसकी आंखें हैर से खुली की खुली रह गई उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा नौजवान मैंने तुम्हारा खत पढ़ लिया है तुम्हारा घोड़ा हलाक हो गया तो मैं समझ गया कि तुम कहीं दूर से कोई अहम पैगाम लाए हो जब तुम बेहोश हो गए तो खत तुम्हारी जेब से गिरकर मेरे हाथ में आ गया था जिसको मैंने पढ़ लिया था नौजवान ने कहा मोहतरम फिर मोहम्मद बिन कासिम के लिए कुछ करे वरना उन्होंने हौसला देते हुए कहा कि हौसला रखो मैं खुद अभी और इसी वक्त दमिश्क जा रहा हूँ मेरा घोड़ा बिल्कुल तैयार है फिर उन्होंने अपने साथी की तरफ देखा और पूछा क्या मेरा घोड़ा तैयार है खादिम ने कहा जी हाँ आपका घोड़ा बिल्कुल तैयार है आने वाले नौजवान ने कहा मेरा नाम जुबैर है क्या मैं भी आपके साथ चलूं? उमर बिन अजीज ने कहा नहीं बेटा तुम आराम करो तुम पहले ही सफ़र की वजह से निढाल हो चुके हो जुबैर ने कहा मोहतरम मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरे चेहरे पर थकावट के नहीं बल्कि मेरे दिल की बेचैनी के आसार हैं अगर मैं यहीं इंतजार में रहा तो इंतज़ार की मुझे ज्यादा तकलीफ होगी मोहतरम शामी ये थी एपिसोड नंबर आठ जो कि यहाँ पे मुकम्मल होती है मिलती हैं जल्दी नई एपिसोड के साथ अल्लाह हाफिज़